बेजान हुआ उसे जाते देख रहा हूँ, बेजान हुआ और उसे जाते देख रहा हूँ, मानो मुझसे ही अब मैं निकल गया हूँ, मानो मुझसे ही अब मैं निकल गया हूँ, इसमें नुकसान मेरा था या उसका, इस सवाल में अब उलझा गया हूँ। और जब वो जब जाती है तो आप दिन भर उसके साथ थे, बहुत अच्छा अच्छा पूरा दिन बीता, लेकिन जो हिजर है वो कहीं चुप जाता है आपकी धड़कन में। उसके हिजर का गम इस कदर हावी है, उसके हिजर का गम इस कदर हावी है कि उसके साथ बिताए सब को भूल गया हूँ। क्या सुलझा भी पाया मैं उसके पहेली को, क्या सुलझा भी पाया मैं उसकी पहेली को, या खुद कोई पहेली बना मैं रह गया हूँ, या खुद कोई पहेली बना मैं रह गया हूँ। और जो पूरे दिन भर की सबसे अच्छी बात होती है, ये तन्हा तो था अब मैं बहुत तन्हा हो रहा, गोया एक पल के लिए जैसे जन्नत गया हूँ, ये पूरा दौर जब निकल जाता है सुबह सुबह, आपको जब आंखें खुलती हैं और लगता है अरे अभी तो बहुत कुछ कहने को रह गया, आप दिन भर बिताए लेकिन बहुत सी बातें हैं जो अनकही रह गई हैं। और जब आप उसे मैसेज करते हैं कि तुमसे कुछ बात करनी है, और वो आपसे बात करते करते बोल देगी थोड़ा सा रुकिए। ये अमूमन मेरे साथ भी होता है कि मैं वक्त का बड़ा पाबंद आदमी हूँ, थोड़ा सा रुकिए मुझे समझ में नहीं आता कि कितना रुकना है, और लड़कियों को थोड़ा सा रुकिए मैं बताता हूँ कितना होता है। थोड़ा सा वक्त, और कब ये वक्त सेकंड मिनटों से होकर घंटों की शक्ल ले लेता है, ये शायद उसे भी नहीं पता। मगर घड़ी की सुइयां देखते देखते मेरे कान भी कब आँख बन जाते हैं, और धीरे धीरे घड़ी की टिक टिक की सुनाई देना बंद हो जाती है। सब्र जब सुइयों की चुभन से सांस छोड़ने लगता है, तब थोड़ा सा रुकिए ये शब्द मानो दर्द में मरहम लगा देता है। ये सब लिखते लिखते थोड़ा सा वक्त और गुजर चला है, मैं जानता हूँ ये थोड़ा सा वक्त शायद अब ख़त्म ना हो, मगर उसने कहा है थोड़ा सा रुकिए। ये शब्द पढ़ते ही दिल दिमाग को कुचल दे देता है और अपना एकाधिकार जमा लेता है, फिर आंखें सुइयों को देखने लगती हैं, और मैं थोड़े से वक्त की पूछ पकड़ बैठा खुद के सवालों में कैद सोचता हूँ, क्या मैं सच में वक्त का पाबंद हूँ या उसकी वक्त से दोस्ती है, ना मैं वक्त का पाबंद बन पाता हूँ, और वो भी कहाँ मेरी है। अरे हाँ, मैं तो भूल ही गया, थोड़ा सा रुकिए। थैंक यू।